अस्सलाम वालेकुम। ये 8 गैलन का गीज़र है। ये इसका गर्म का पॉइंट है, ये ठंडे का पॉइंट है। इसमें IL के पाइप लगे हुए हैं इसमें, और ये इसका एलिमेंट इसके अंदर लगा हुआ है। जाली कैप उतरेगी, इसके अंदर एलिमेंट लगा हुआ है। ये इसका साइज़ है 8 गैलन में। इसी तरह फिर ये 10 गैलन आ जाता है, फिर 12 गैलन है, फिर 15 गैलन है। 15 गैलन वो वाइट वाला 15 है, 12 है, 10 है, और ये 8 गैलन है। ये इसकी गेज है।